हाँ तो दोस्तों, हम जो है आज इन लोगों का ट्रीटमेंट करेंगे। ये जो इनके नज़ला वगैरह हो रहा है, ये इनका जो है आज हम ट्रीटमेंट करेंगे इनका, ताकि इन लोगों का नज़ला जो है वो सही हो जाए ना। आज हम इनका ट्रीटमेंट करेंगे। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों आज हम लोग जो है इनका ट्रीटमेंट करेंगे, क्यों आपके सामने ही है कि इनके नज़ला बहुत ज़्यादा हो रहा है, बुखार बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो आज हम इन लोगों का ट्रीटमेंट करेंगे। चलें चलते हैं इनके ट्रीटमेंट की तरफ। चलो भाई, मैं इंजेक्शन भर लूँ। सुबह से बच्चे पता नहीं कहाँ गायब है आज इनके। जब से हम लोग आए हैं तब से बच्चे को नहीं देखे। पता नहीं बच्चे कहाँ हैं। देखने की कोशिश कर रहा हूँ। हाँ, ये रहे दोनों के दोनों अंदर सुकून से बैठे हैं। सुकून से बैठे हैं भाई अंदर। अब तो थोड़ा बहुत बाहर आने लग गए हैं, वरना पहले तो बिल्कुल भी नहीं आ रहे थे। अब बाहर आते हैं, आके लूसन खाते हैं, दाना खाते हैं, उसके बाद फिर अंदर चले जाते हैं दोबारा। हमारी इस वाली मुर्गी को पता नहीं क्या हो गया। ये देखो पाँव कैसे पसार के लेटी हुई है, समझ में नहीं आ रहा है इसको क्या हो गया। ऐसे करके ये देखें पाँव, देखे कैसे दोनों के दोनों, देखें समझ से बाहर है। ऐसे क्यों बैठी हुई है और ये इस तरीके से जो है ना सांस ले रही है थोड़ा। तो पता नहीं इसको क्या हो गया। एक मिनट पकड़ो ज़रा आप ये, मैं ज़रा थोड़ा सा इसको देखूँ क्या हुआ इसको। अभी थोड़े दिन पहले भी इसकी ऐसी तबीयत हो रही थी, लेकिन थोड़े दिन पहले जो है इसको इस तरीके से जो है ना खुला छोड़ा था, सेट हो गई थी, है ना। तो अभी पता नहीं इसको क्या हो गया। थोड़ा सा अभी खुला छोड़ते हैं इसको, पानी के बाद बिठा दिया, थोड़ा सा पानी पिएगी तो हो सकता है सेट हो जाए इंशाल्लाह। है ना, थोड़ा पानी के पास बैठेगी ना, थोड़ा पानी वगैरह पिएगी, दाना वगैरह ये रोटी वगैरह थोड़ी खाएगी तो हो सकता है इंशाल्लाह सेट हो जाएगी। पता नहीं इसको क्या होगा। ये जो है अंदर जो है चीनी मुर्गी अंदर के उसमें जो है दड़बे के अंदर ये दोनों कबूतर घुसे हैं। इन दोनों को कहीं पे सुकून मिलता ही नहीं है। ये जहाँ पे भी मौका मिलता है वहाँ घुस जाते हैं और अंदर चले जाते हैं, भले वो चीनी मुर्गी का हो, भले वो मुर्गा मुर्गी का हो, या भले वो किसी का भी हो, सबके जो है ना इसके अंदर चले जाते हैं दड़बे के अंदर यहाँ पे भी। और उसके अलावा ये रहा इनका हिसाब किताब, ये तो वहीं के होकर रह गए हैं। वो लवबर्ड जो है वो उसी कोने में बैठे रहते हैं कुंडाली के ढक्कन के ऊपर, इनको और कोई जगह मिलती ही नहीं है। हमारे फिंचेस ये रही, और ये फुल, ये देखें लड़ भी रही हैं भाई। पता नहीं क्या हो गया इन लोगों को आपस में, हैं इतनी सी लेकिन लड़ रही हैं अभी, पता नहीं लड़ क्यों रही हैं। चलो कोई बात नहीं। अच्छा, यहाँ पे हमारे बजीज़ को जो है ऊपर ट्रांसफ़र कर दिया है हमने, ताकि जो है ये इनका अलग एक जगह बन सके, मुकर्रर हो सके। इनको ऊपर डाल दिया है, और उसके अलावा नीचे फाख्ता और बटेर ये आ गए। चीनी मुर्गी यहाँ पे आ गई, एक मुर्गा मुर्गी का पेयर यहाँ पे आ गया, एक मुर्गा मुर्गी का पेयर यहाँ पे आ गया। ये चारों का ये कॉम्बिनेशन हो गया। और चूज़े हमारे ये रहे, छोटे छोटे से चूज़े देखिए माशाल्लाह से, ये भी बड़े हो गए हैं और फुल मस्तियाँ कर रहे हैं मट्टी के अंदर, देखें और मट्टी के अंदर फुल खेल रहे हैं। और उसके अलावा ये हमारे आ गए कबूतर। भैया कैसे हैं आप। कबूतर देखें, ये रहा एक वहाँ वो कोने में बैठा हुआ है,
है। और एक ये बैठा हुआ, ये रहा, आराम से सुकून से बैठा हुआ है। और एक पीछे बिल्कुल बैठा हुआ है। दोनों देख रहे हैं कि हाँ भाई कैसे हो ये लेकिन इनके अभी तक जो है ना गर्दन पे और बाल नहीं आए हैं ना, और ना पैरों के नीचे बाल आए हैं। जो इनके बाजू हैं उसके नीचे भी बाल नहीं आए हैं अभी, तो वहाँ से भी ये थोड़े गंजे हैं अभी। अभी गर्दन पूरी बाकी है। ये देखें ना, पूरी खाली जगह दिख रही है आपको, ये जगह पूरी खाली बाकी है, ये बाकी है। लेकिन माशाल्लाह से स्पीड से बड़े होते हैं। अब जो हमारे ब्लैक वाले कबूतर जो अंडे दिए हैं, उसका पूरा एक क्लिप बना के दिखाऊंगा मैं आपको कि जब से ये अंडे दिए हैं तब से लेकर और जब ये जवान हो जाएंगे उस वक्त तक का एक वीडियो बना के दिखाऊंगा आप लोगों को कि देखें कैसे माशाल्लाह से हर दिन में कितनी इम्प्रूवमेंट होती है इन लोगों को। है भाई, एक क्लिप बना के दिखाएंगे सब लोगों को। और उसके अलावा जो है ये देखें, ये हमारी मछलियाँ, दरिंदी मछलियाँ, खूनी मछलियाँ जो किसी बड़ी मछली को बर्दाश्त नहीं करती हैं, उनको खा जाती हैं। और ये खा गई उनको बेचारियों को, सारी बड़ी मछलियों को खा गई। और ये देखिए, ये घास खाने में लगी हुई, कोशिश करने में लगी हुई घास की, लेकिन बेटा ये प्लास्टिक की है, ये कभी खाई नहीं जाएगी आपसे। ये प्लास्टिक है, इसको नोचना, इसको करना कोई फ़ायदा नहीं है उसके अंदर, समझ गए? हाँ, नहीं समझे ना? नहीं, ये कभी भी नहीं समझती, ये कभी भी नहीं समझती, ये बड़े पागल हैं, ये पागल हैं। ये आ गई हैं सारी की सारी एक जगह पे इकट्ठी होती जा रही हैं। अब देखें, सारी ये समझ रही हैं कि हमें कुछ मिल रहा है खाने को, हालांकि इन लोगों को खाने को दे चुके हैं, लेकिन फिर भी ऐसे आ गई हैं जब जैसे कि कोई इन लोगों को कोई चीज़ देने वाले हैं हम लोग हैं, ऐसे खाने के लिए आ गई हैं ये मस्तियाँ करती हैं फुल। हैं शातिर, ये बहुत फनकारी है। और देखो वो सीपी खाने में लगी हुई, ये देखो इतनी सारी, आधे से ज़्यादा ये इतनी सारी जो है ये हिस्सा खा भी चुकी हैं। अबे क्या है ये पागल वागल है क्या ये मछलियाँ? सारा सीपी भी नहीं छोड़ रही हैं, वो भी खा रही हैं। हाँ ये देखिए, ये काटा हुआ, ये पूरा काटा हुआ, नहीं क्या क्या चाह क्या रही हैं। खूनी खूनी मछलियाँ हैं ये, खूनी। दोबारा इनको थोड़ा सा दाना डाल देते हैं, भूखी हो शायद हो रही हैं। बस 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 बस, फ़हीम भाई, फ़हीम भाई, बस फ़हीम, बस इससे ज़्यादा नहीं, बहुत सारा हो गया, अभी थोड़ी देर पहले भी डाला था मैंने। चलो, अब इन लोगों को मिल गया, अभी आराम से, हाँ अभी खा ले आराम से ना। आज जो है अभी हम लोग इनका ट्रीटमेंट कर रहे हैं कि ये है सरसों का तेल, ये देखें, ये सरसों का तेल है। अब इन लोगों को हो रहा है नज़ला बहुत ज़्यादा, तो अब हम लोगों ने दवाइयाँ वगैरह तो बहुत खिला दी हैं इनको। अब इनका जो है देसी टोटका जो है हम लोग का जो पंजाब में किया जाता था, वैसे अब जो है अब इनका देसी टोटका किया जा रहा है। इनकी नाक के अंदर जो है ये सरसों का तेल नीम गरम, जितना आपसे भी बर्दाश्त हो जाए इतना गर्म करना है। इसको जो है इनकी नाक में डालना है थोड़ा सा, 2 ड्रॉप या 3 ड्रॉप इधर, 3 ड्रॉप इधर। उसके बाद जो है थोड़ा सा 4-5 ड्रॉप जो है वो इनके मुंह में डालना है, इनके मतलब कि थोड़ा सा पी लें ताकि सीना वगैरह भी साफ़ हो जाए इनका। इसी तरीके से दूसरे वाले के साथ भी किया जाएगा, ताकि इन लोगों का जो गला ख़राब हो रहा है या नज़ला वगैरह जो भी हो रहा है, ये सारी चीज़ें जो है इससे इंशाअल्लाह ताला ठीक हो जाएंगी। तो अगर आप लोग भी बकरे को नज़ला वगैरह हो रहा है या बुखार हो रहा है या कुछ भी हो रहा है ऐसी चीज़, तो आप लोग भी जो है सरसों का तेल नीम गरम करके उनके नाक में डाल दें और उनके गले में डाल दें, ताकि उनका आस्मा भी थोड़ा सेट हो जाए और उसके अलावा उनकी नाक वगैरह भी खुल जाए। चलें अब चलते हैं इन लोगों की तरफ, इन लोगों को जो है हम डालते हैं। पहले देख लो मैं ज़्यादा गर्म तो नहीं है। नीम गरम है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल इसका टेम्परेचर बिल्कुल ओके है कि हमसे भी बर्दाश्त हो, तो इतना करना है नीम गरम कि जो हमसे भी बर्दाश्त हो सके, ताकि इन लोगों को दें तो फिर इन लोगों से भी बर्दाश्त हो जाए। चल आओ। असल में ये छोटा है, ये बर्दाश्त, ये जो ना, ये काबू नहीं आता। ये 3 ड्रॉप इधर और 1 2 3 3 ड्रॉप इधर, ये हो गया। अब उसके बाद जो है
हाँ ये है छोटा, लेकिन ये काबू नहीं आ रहा होता बिल्कुल ही। चल खोल मुंह, मुंह खोल, अबे खोल ले। ये कितने डाले? ज़्यादा से ज़्यादा 5 कतरे 6 कतरे बस, इससे ज़्यादा मुंह के अंदर डाले। तो अब जो है इसकी बारी आ जाती है। चल भाई हटा, इधर आ। हम्म, हम्म। बस ये इनका जो है आज का ट्रीटमेंट हो चुका है। इंशाल्लाह ताला ये सरसों का तेल जो है ना ये वो काम दिखाएगा जो कोई दवाई नहीं दिखा रही है। फिलहाल नाक के अंदर डाल है, इंशाल्लाह ताला इनका नज़ला अल्लाह के हुक्म से बिल्कुल सेट हो जाएगा। ये हम लोग को जो है 3 दिन करना पड़ेगा। 3 दिन के बाद इसका प्रॉपर तरीके से रिजल्ट आएगा कि हाँ बिल्कुल सेट हुआ है। तो हम लोग इसका जो है ये ट्रीटमेंट जो है 3 दिन तक करेंगे इंशाल्लाह। दोस्तों आप लोगों ने देखा, हम लोगों ने इनको जो है इनका ट्रीटमेंट कर दिया है दोनों का ना। दोनों की नाक के अंदर जो है हम लोगों ने ऑयल डाला है और थोड़ा सा इन लोगों को पिलाया है ताकि इन लोगों का नज़ला वगैरह ये सेट हो जाए ना। तो अभी देखते हैं इंशाल्लाह ताला कल तक, लेकिन ये 3 दिन तक करना होगा हमें ताकि इनका नज़ला जो है बिल्कुल इंशाल्लाह ताला। नई वीडियो के साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तहसीन एंड भाई मिनी ज़ू के नाम से हमारा चैनल है, हमें आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी दबाइएगा ताकि हमारी रोज़ आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। मिलते हैं कल इंशाल्लाह ताला नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़, जज़ाकल्लाह।